भाई तुम कभी भी देख लेना, जो बंदा पैसा खर्च करने में डरता है ना, उस पर कभी पैसा ही नहीं रहता। जिसके मन में ये रहेगा कि यार पैसा खर्च हो जाएगा, और जो बंदा पैसा खर्च करने में नहीं डरता, उस पर हमेशा पैसा रहता है। वो जितना खर्च करेगा उसको कहीं ना कहीं से भगवान भेज ही देता है। तो भाई हाथ को ना ऐसा ऐसे मत करो, बीच में मत हाथ को ऐसे रखो। पैसा जाएगा भी ऐसे और पैसा आएगा भी ऐसे।